मैंने बनाई दुनिया की सबसे लंबी चिप्स की क्या? रस्सी, इसीलिए मैंने अच्छा, खरीदे 2 चिप्स के इसके लिए। डब्बे जिनके अंदर से निकली बहुत सारी चिप्स क्या और बात मैं है? बन चुका इतने था सारे? मैड कैप चिप्स वाला। फिर मैंने इन 2 चिप्स के बंडल को स्टेपल करके एक बड़ा सा स्टेपल बंडल करके बना सबको दिया। फिर इस बंडल के अंदर लंबाई बाकी तो चिप्स को रास्ता मैं जैसा बना स्टेपल दिया कर है। रहा था जिससे एक बड़ी सी चेन बने। और ऐसी सारे चिप्स को स्टेपल करके इस डब्बे में भर के मैं ग्राउंड में ले आया। और तुम अच्छा। देख सकते हो चिप्स की रस्सी भाई, कितनी कितनी लंबी लंबी है। है। इसकी हाइट देखने के लिए मैं इसे बिल्डिंग से नीचे डाल रहा हाइट था तो पर बहुत ये ज्यादा है, बार बार वो तो- टूटे जा रही थी। हमारी रस्सी वैसे तो बहुत लंबी है पर क्या मेजर बात करके है? पता चला कि इसकी हाइट 10th फ्लोर से भी ज्यादा है।